नमस्कार आपले बुलढाणा समाचारमध्ये स्वागत आहे विशालगड घटनेतील पीडितांना संपूर्ण नुकसान भरपाई द्या जमितुल उलमाई हिंची मागणी सविस्तर वृत्त कोल्हापूर जिल्ह्यातील विशालगड हिंसाचार घटनेमधील आरोपींना कडक शासन व्हावे तसेच पीडितांना संपूर्ण नुकसान भरपाई देण्यात यावी अशी मागणी आज सव्वीस जुलै रोजी बुलढाणा जिल्हा जमित उलमाई हिंच्या वतीने जिल्हाधिकारी यांच्यामार्फत महामहिम राज्यपाल यांना दिलेल्या निवेदनात करण्यात आली आहे काही दिवसापूर्वी कोल्हापूर जिल्ह्यातील विशालगड किल्ल्याजवळील गजापूरमध्ये संतप जवानाने मुस्लिम मस्तीवर भयाड हल्ला केला मस्जिद दर्गा घर दुकान आणि वाहनांची तोडफोड केली भर पावसात झालेल्या या हल्ल्यामुळे मुस्लिम महिला व लहान मुलांना आपला जीव वाचवण्यासाठी बाहेर पडावे लागले हल्लेखोरांनी घर व दुकानातील साहित्यांची पूर्णपणे तोडफोड केली यात कोट्यवधी रुपयांचे नुकसान झाले आहे या घटनेमुळे गजापूर येथील मुस्लिम समाज भीतीच्या वातावरणात जगत आहे पीडितांना शासनाने शंभर टक्के नुकसान भरपाई द्याय या घटनेला जबाबदार असलेल्या पोलीस अधिकाऱ्यावर कारवाई करण्यात यावी राज्यातील कायदा व सुव्यवस्था अबाधित ठेवण्याचा अपयशी ठरलेल्या गृहमंत्र्यांनी राजीनामा द्यावा तसेच जातीवादी हल्लेखोरावर कडक कारवाई करण्यात यावी अशी मागणी जमित उलमाई हिंदचे बुलढाणा जिल्हा अध्यक्ष हाफिज शेख खलील उल्ला यांच्या नेतृत्वात जिल्हा प्रशासनानं दिलेल्या निवेदनात करण्यात आली यावेळी जिल्हाभरातून आलेल्या पदाधिकारी व सदस्य उपस्थित होते हाफिज शेख खलील जिला अध्यक्ष यानी आप विचार सर्वोर मानले हैं आज हम यहाँ पर कलेक्टर ऑफिस में इसलिए आए हैं कि विशालगढ़ के अंदर जो मस्जिद के ऊपर आतंकवादियों ने हमला किया और नाजायज तरीके से वहां पर कुरान शरीफ की भी की और जाना को भी जलाया कुरान शरीफ को जलाया मस्जिद की तोड़फोड़ की गुंबदों तोड़ की तोड़फोड़ की मस्जिद के मेहराब को तोड़ा और वहां पर जितने दुकानदार थे जितनी दुकानें थी मकानत थे उन सबको मकानात को भी तहस नहस किया और वहां के सामान उनके लूट लिए और सामान खराब किए बारिश के दिनों के अंदर में वो लोग बेचारे मासूम बच्चे औरतें सब बेघर हो गई ये सब ये जो हुआ है तो ये हमारे महाराष्ट्र के अंदर में ये काला बदनुमा दाव है इससे पहले ऐसा कभी नहीं हुआ है महाराष्ट्र की तारीख में पहली मतलब ऐसा हुआ है कि किसी मस्जिद के अंदर में इस तरीके से हमला हुआ हम गुजारिश करते हैं कि गवर्नर साहब से कि ये जिन, जिन लोगों ने भी ये कार्रवाई की है जिन्होंने भी आतंक फैलाया है उन लोगों को सख्त से सख्त सजा दी जाए और खास तौर से पुलिस डिपार्टमेंट के जो ऑफिसर हैं उनको जो है तो वहाँ से ट्रांसफर किया जाए उनको निलंबित किया जाए क्यों ताकि दोबारा ऐसे महाराष्ट्र के अंदर में ऐसी हरकतें होने ना पाए और ये ये मुल्क जो है तो मुल्क अमन सलामती का मुल्क है यहाँ पर हर समाज हर मुल्क हर मजहब के लोग अच्छे से रहते हैं और इन लोगों के साथ में अगर ऐसा होता रहा तो ये गलत होगा इसलिए हमारी गुजारिश है कि गवर्नर साहब जो है तो ये इसके ऊपर में ध्यान दे और जो कसूरवार हैं उन लोगों को सख्त से सख्त सजा दी जाए